दोस्तों, बर्ड्स लैब में आपका स्वागत है। इसी तरह की वीडियो देखने के लिए लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। ये मेरा ब्लैक झांक कबूतर है और बेबी है 0 पर का। और ये मेरा 2 बच्चे हैं, वे भी 0 कली का है। और एक चीनी कबूतर है और दूसरा कलदमा का बेबी मकोई आँख में। और ये 2 रेड गिरिबाज है, इसको काटलाल भी बोलते हैं। ये 5 कली का है। देखिए इसको आँख को देखिए, होंठ भी देख लीजिए। और ये मेरा कालशीरा कबूतर है, मादी है, फुलवड़ी। कालशीरा कलदमा। और ये मेरा कागजी कबूतर है, कागजी। होंठ देखिए कितने छोटे हैं और साइज देखिए कितना लॉन्ग साइज का है। इसके आँख देखिए बिल्कुल काले हैं, कागजी। ये भी 5 पर का पट्टा है। और ये एक चीनी कबूतर है, ये भी 5 कली का पट्टा है। इसके आँख देखिए वाइट है, होंठ भी बिल्कुल छोटी है। इसके नाखून देख लीजिए, लंबे लंबे है बिल्कुल। ये मेरा काटलाल कबूतर है।